हमारी प्यारी सी नायरा अपने नए लाल गुब्बारे के साथ बगीचे में खेल रही थी। गुब्बारा हवा में ऊपर नीचे लहरा रहा था और शेरू भी खुशी खुशी उसके पीछे दौड़ रहा था। लेकिन तभी फूश, तेज हवा चली और गुब्बारा उड़ता उड़ता एक बहुत ऊंचे पेड़ में जाकर फंस गया। ओ नहीं! नायरा की आंखों में आंसू आ गए। वो रोने लगी। तभी बड़ी बहन नजीफा दौड़ कर आई। उसने गुब्बारा उतारने की कोशिश की, लेकिन पेड़ बहुत ज्यादा ऊंचा था। क्या अब गुब्बारा वापस नहीं मिलेगा? तभी वहाँ आया हमारा दोस्त पीहू तोता। पीहू बोला, चिंता मत करो, और वो फुर्र से उड़ गया। उसने अपनी चोंच से गुब्बारा पकड़ा और धीरे धीरे नीचे ले आया। ये! नायरा फिर से मुस्कुरा उठी। शेरू खुशी से भौंकने लगा। सारे दोस्त तालियां बजाने लगे। दोस्तों, मिलजुल कर काम करने से हर मुश्किल आसान हो जाती है।